चलतु करवा फ्रिज क्लीनिंग। 2 दिन है भावुली फ्रिजटा को सफा करी हेले टाइम मिलू नथिला कि मन भी पड़ू नथिला। पिलाମାନଙ୍କୁ स्कूल छाड़ी काम करू करू टाइम पड़ूला कुआड़े। आज भाविली फ्रिजटा को सफा करदे। पिलाମାନେ स्कूल आसला पर फ्रिज सफा करने को लगी पड़ी। फ्रिज रू सब जिनस काढ़ी तले रखीदेली। तापर फ्रिज रो भीतर पड़ाटा को सफा करदेली। फ्रिज रो पार्ट्स काढ़ी सफा करी भाविली हेले त्रिशार ट्यूशन बेल हो गलानी से भाविली ऊपर ऊपर सफा करदेवी। बेसी भी मैला हो नथिला तो से ऊपर ऊपर भी सफा करदेवी भाविली। सफा कर सारापर सब जिनस ता जगह रखीदेली। पुणी एपट साइडटा को सफा करी। देखो केते मेहंदी रखी हेले लगेवा को टाइम मिलूनी। टाइम तो जहाँ पिला माने भी लगे दौना से मेहंदी केबे लगे भी पारुनी। एपट साइड सफा करी एपट सब जिनस ता जगह रखी दौची। सब जिनस ता जगह रखी सारापर देखो हो गला फाइनाली फ्रिज क्लीनिंग। केमिति है कमेंट रे जणेबे। एबे सरला मो काम। बाय बाय।